आज हम आपको ऐसी प्राकृतिक घटना के बारे में बताने जा रहे हैं जो बेहद ही डरावनी और जानलेवा होती है, लेकिन इसके बावजूद लोग इसे देखना पसंद करते हैं। दरअसल यहाँ हम बात कर रहे हैं ज्वालामुखी यानी वोल्केनो की। शायद आपको ये जानकर हैरानी हो कि ज्वालामुखी विस्फोट को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं, लेकिन ये सच है। तो चलिए आज हम आपको दुनिया के 10 ऐसे खतरनाक ज्वालामुखी के बारे में बताएंगे जिनके बारे में सुनकर ही आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हाय दोस्तों, मैं हूं शिवराम सिंह और आप देख रहे हैं रिसर्च टीवी इंडिया। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप एडवेंचर पसंद करते हैं और ज्वालामुखी विस्फोट के बारे में जानकारी जुटाना चाहते हैं तो इस वीडियो से बेहतर कुछ भी नहीं हो सकता। कहते हैं कि ज्वालामुखी उस राक्षस की तरह होते हैं जो हमेशा सोए रहते हैं और जब जागते हैं तो चारों तरफ तबाही का मंजर फैलाने से बाज नहीं आते। सबसे पहले जान लेते हैं कि ज्वालामुखी कहते किसे हैं। ज्वालामुखी एक पहाड़ की तरह होता है जिसके नीचे पिघले हुए लावे का तालाब या झील होती है। जब जमीन के नीचे से ऊपर की ओर दबाव बढ़ता है तो पहाड़ ऊपर से फटने लगता है, जिसे ज्वालामुखी विस्फोट कहते हैं। ज्वालामुखी में पिघले हुए पत्थर और गैसों का भंडार होता है जिसे मैग्मा कहते हैं। ज्वालामुखी के फटने के बाद उससे निकला मैग्मा लावा कहलाता है। लावा के साथ निकलने वाली गर्म राख भी हवा में घुल जाती है जो इंसान के लिए खतरनाक होती है। चलिए अब बात करते हैं दुनिया के सबसे 10 खतरनाक ज्वालामुखी के बारे में। नंबर 1, माउंट तंबोरा, इंडोनेशिया। सबसे पहले बात करते हैं इंडोनेशिया के माउंट तंबोरा ज्वालामुखी की। कहते हैं कि करीब 200 साल पहले फटे इस ज्वालामुखी ने तबाही का ऐसा मंजर फैलाया कि पूरी दुनिया हिल गई। ये जितना खतरनाक है उतना ही पर्यटकों की जिज्ञासा का विषय भी है। इस विस्फोट के बारे में जानकारी जुटाने के लिए लोग दूर दराज से आते हैं और विस्फोट के बाद बने विशाल गड्ढे में झांकने का अनुभव लेते हैं। ये ज्वालामुखी राख और लावा की परतों से मिलकर बना है जो इंडोनेशिया में सुम्बावा आइलैंड पर है। 1815 में इस ज्वालामुखी में भयानक विस्फोट हुआ जिसमें लगभग 10,000 लोगों की फौरन मौत हो गई। विस्फोट इतना भयानक था कि इसकी आवाज 2600 किलोमीटर दूर तक सुनी गई, जो आज तक का विश्व रिकॉर्ड है। पिघला हुआ लावा आकाश में 40 किलोमीटर से ज्यादा ऊंचाई तक उछला और 3,86,000 वर्ग मील तक के दायरे में जा पहुंचा। कुल मिलाकर इस धमाके ने करीब 140 बिलियन टन चट्टान, राख और मलबे को आकाश की ओर आसानी से फेंक दिया था। जब ये विस्फोट हुआ उस दौरान इस इलाके में अंधकार छा गया। विस्फोट इतना तेज था कि सुनामी आ गई। यही नहीं, इसकी वजह से कई आइलैंड अलग हो गए। माउंट तंबोरा 15,780 फुट का था, मगर 1815 में विस्फोट के बाद इसकी ऊंचाई लगभग 8,930 फुट रह गई और विस्फोट से बनी गड्ढे की गहराई 3,608 फीट है। ये क्षेत्र अब माउंट तंबोरा नेशनल पार्क के तौर पर भी जाना जाता है। नंबर 2, कोलिमा वोल्केनो, मेक्सिको। मेक्सिको का कोलिमा ज्वालामुखी एक्टिव ज्वालामुखी है। ये वोल्कन दे कोलिमा के नाम से भी जाना जाता है। इसकी ऊंचाई 3,839 मीटर है। इसके फटने की वजह से हवा में लगभग 1,500 मीटर की ऊंचाई तक राख और धुएं का गुबार फैल गया। वहीं जमीन पर भारी मात्रा में लावा बिखर गया। ये ब्लास्ट इतना तेज था कि आसपास के इलाके में राख की परत जम गई। नंबर 3, येलोस्टोन वोल्केनो, अमेरिका। अमेरिका का येलोस्टोन ज्वालामुखी इतना खतरनाक है कि ये वैज्ञानिकों के डर की बड़ी वजह बन गया है। दरअसल एक रिसर्च के मुताबिक यहाँ जियोलॉजिस्ट को ज्वालामुखी के नीचे 72 किलोमीटर लंबा और 54 किलोमीटर चौड़ा एक चैनल मिला जो लावा से भरा है। ये जानकर वैज्ञानिक घबरा गए क्योंकि उन्हें डर सता रहा है कि अगर इस वोल्केनो में धमाका हुआ तो बहुत ही भयंकर मंजर होगा। इसलिए वैज्ञानिकों ने इसे सुपर वोल्केनो का नाम दिया। यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास की ओर से रिसर्च कर रही डॉक्टर पीटर नील्सन ने बताया कि इतनी तादाद में लावा होना बेहद खतरनाक है जो कभी भी फट सकता है और अगर ऐसा हुआ तो पूरी दुनिया में इसका विनाशकारी असर होगा। इस ज्वालामुखी में इतनी ताकत है कि इसका मलबा आसमान में सैकड़ों किलोमीटर तक फैल जाएगा। ज्वालामुखी से निकलने वाली मोटी राख आसमान में जम जाएगी जो सूरज की किरणों को भी पूरी तरह से ढक देगी। हालात ऐसे बन जाएंगे कि जैसे कोई परमाणु हमला हुआ हो। नंबर 4, पोपोकैटेपेटल, मेक्सिको। ये ज्वालामुखी मेक्सिको सिटी से करीब 70 किलोमीटर दूर है। इसकी ऊंचाई 5,452 मीटर है।
ये एक्टिव वोल्केनोज में से एक है, जिसकी वजह से इसकी मॉनिटरिंग लगातार जारी है। अगर ये विस्फोट हुआ तो करीब 2.5 करोड़ लोग प्रभावित होंगे। 1994 के बाद ये सक्रिय हो गया है। इससे राख और लावा निकलते रहते हैं। 2016 में यहाँ राख की धुंध 3 किलोमीटर ऊपर तक उठते हुए देखी गई, जिसके बाद आसपास के राज्य में अलर्ट जारी किया गया। नंबर 5, टुरियावा वोल्केनो, कोस्टा रिका। कोस्टा रिका के इस ज्वालामुखी में 2016 में जब विस्फोट हुआ तो आसपास के शहरों में राख के बादल छा गए। विस्फोट इतना भयानक था कि इसे दशकों का सबसे बड़ा विस्फोट माना जाता है। इस ज्वालामुखी से हानिकारक धुआं, राख और गर्म पदार्थ निकले। टुरियावा ज्वालामुखी से करीब 45 किलोमीटर की दूरी पर रहने वाले लोगों का कहना था कि इमारत और कारों पर राख की मोटी परत जम गई थी और सल्फर की तेज गंध भी महसूस की गई। स्थिति इतनी खतरनाक थी कि लोगों को सलाह दी गई कि वे मास्क और चुस्त कपड़े पहने ताकि फेफड़े और स्किन सेफ रहे। नंबर 6, नेवाडो डेज रुइज, कोलंबिया। ये कोलंबिया का दूसरा सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है जो 5311 मीटर ऊंचा है। ये ज्वालामुखी बड़ी क्षेत्र में फैला है। 1985 में यहाँ इतना तेज विस्फोट हुआ जिसमें करीब 25,000 से ज्यादा लोग मारे गए। ये बेहद ही भयानक विस्फोट था। नंबर 7, माउंट वेसुवियस, इटली। ये ज्वालामुखी 24 अगस्त 79 AD में फटा। जैसे ही ये फटा चारों तरफ तबाही मच गई। विस्फोट इतना खतरनाक था कि इसने 2 शहरों को तबाह कर दिया। कहते हैं कि इससे निकले लावा ने लोगों को जमा कर पत्थर बना दिया। आज भी वहां पत्थर के इन पुतलों को देखा जा सकता है जिनमें इंसानी लाश दबी है। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये कितना विनाशकारी विस्फोट था। नंबर 8, विलिरका वोल्केनो, चिली। चिली में स्थित विलिरका वोल्केनो की ऊंचाई 2847 मीटर है। ये एक एक्टिव वोल्केनो है। इसे रुक पिलन भी कहते हैं, जिसका अर्थ है शैतान का घर। 2015 में जब ये फटा तो हवा में 1000 मीटर से ऊंचा लावा निकला। उस वक्त आसपास के इलाकों को खाली करा दिया गया। नंबर 9, माउंट क्राकाटोआ। ये जावा और सुमात्रा के बीच में स्थित है, जिसे क्राकाटाऊ के नाम से भी जाना जाता है। इसका इतिहास काफी पुराना है। इसमें 27 अगस्त 1883 में बड़ा विस्फोट हुआ। कहा जाता है कि जब ये फटा तो इसकी ताकत हिरोशिमा पर गिराए गए परमाणु बम के जितनी थी। इसमें न जाने कितने लोगों की जान चली गई। ज्वालामुखी के फटने के बाद इतनी राख निकली कि आसमान अंधेरे से ढक गया, जिसकी वजह से कई दिन तक लोगों ने सूरज को नहीं देखा। जब यह फटा तो आसमान से पहाड़ के टूटने की बारिश हुई। नंबर 10, कोटोप्सी, इक्वाडोर। ये एक एक्टिव स्ट्राटो वोल्केनो है जो देश की राजधानी क्विटो से करीब 50 किलोमीटर दूर स्थित है। इसमें सबसे भयानक विस्फोट 1887 में हुआ। 2015 में यहाँ से राख के घने बादल निकलने लगे, जिसके बाद देश में अलर्ट जारी कर दिया गया। हालांकि अभी भी इस ज्वालामुखी की मॉनिटरिंग जारी है। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों।